और जुकाम खांसी कुछ भी हो तो इसको खिलाओ और एकदम से ये ठीक हो जाता है। तो अब काफ़ी फ़र्क है उसकी खांसी में, थोड़ा सा ये थोड़ा कम हो गई उसकी खांसी। अभी उसने खाया है तो थोड़ा अभी 5-10 मिनट में देखिए एकदम ठीक हो जाएगी। हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो दोस्तों आज मैं बनाने वाली हूँ जिंजर कैंडी, क्योंकि मेरे बेटे को हो गई है खांसी और उसको खांसी बहुत लगातार हो रही है। तो मैं सोच रही हूँ क्यों ना मैं उसके लिए जिंजर कैंडी बना दूँ और आपके साथ भी ये वीडियो शेयर करूँ। हर मतलब जैसे सर्दी शुरू होती है तो उसको वो खांसी शुरू हो जाती है, लगातार होती है उसको। तो क्या पता आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो रही हो, तो आप भी अपने बच्चों को ये खिला सकते हैं बना के, और ये बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो बने रहिए मेरे साथ। तो पहले मैं अदरक पका लेती हूँ इसमें, अच्छी तरह से पकाना है इसको इसमें। ये पुरानी खांसी होती है, इसको खाकर वो पूरी ठीक हो जाएगी एकदम से। और अच्छे से भून लेना है इसमें। अभी अदरक इसमें अच्छे से मैंने ये पका लिए हैं आग में, और इससे अब हम कैंडी बनाएंगे जो खाने के लिए बहुत ही बेहतरीन वो है इसमें तरीका। पुरानी खांसी जो बच्चों को होती है तो वो ठीक हो जाती है इसको खा के। तो अभी देखते हैं, अभी इसको मैं साफ़ करूँगी, साफ पानी में धोऊंगी और फिर इस तरह से एक बाउल में पानी लेकर इसको धुलना है अब, और साफ़ करके धुलना है इसको तैयार करना है पेस्ट के लिए। तो अभी इसमें मैं इसको धो रही हूँ। धुलने के बाद इसके छिकल देखो ये आसानी से निकल रहे हैं, और अदरक के पूरे छिकल निकलने हैं चाकू से, ये आराम से निकल जाएगा फिर। ये देखिए, अभी देखिए मैंने इसको अच्छे से साफ़ कर लिया है, और अब इसका हम पेस्ट बनाएंगे और इसको काटेंगे। अब हम काट के ग्राइंडर में डालेंगे और इसका पेस्ट बनाएंगे। तो दोस्तों अभी मैंने जो ये अदरक भून के तैयार किया था और इसको मैंने धो धा के इसके बारीक बारीक पीस कर लिए हैं, और साथ में रखा है मैंने यहाँ पे लौंग, 5-6 ये लौंग रखे हैं मैंने इसमें, और ये है इलायची। तो इन सबको अब मैं मतलब इसमें डाल के ग्राइंड कर दूँगी मिक्सर में। तो ये सब एक साथ पीस दूँगी मैं इसको, और बारीक करके पीसनी है ये। और थोड़ा सा अगर ये बारीक ना हो तो इसमें थोड़ा सा पानी मिला सकते हैं हम। और तो दोस्तों ये जिंजर पेस्ट है, इसको मैंने बारीक मिक्सी में पीस लिया है, और ये बिल्कुल बारीक हो चुका है अब। तो अब मैं इसको पकाऊंगी गुड़ के साथ, और ये मैंने लिया है थोड़ा सा गुड़, और ये है जिंजर पेस्ट, और इसमें मैं डालूंगी पैन। और ये पेस्ट लेने के बाद मैंने इसको पैन में डाल दिया है, और पैन में ये मैंने इसमें गुड़ मिला दिया है, ये बारीक कर रखा है बिल्कुल इस गुड़ को मैंने, और इसको इसमें मतलब मैं। तो दोस्तों अब इसको देखिए मैं इसको पैन में पका रही हूँ, और ये बिल्कुल अच्छी तरह से इसको पकाना है इसमें। और इसमें हम थोड़ा सा मिक्स करेंगे अजवाइन, और थोड़ा सा डालेंगे हम हल्दी हल्की सी, और थोड़ा सा लेंगे हम काला नमक स्वाद अनुसार, ठीक है। हल्का सा, सादा नमक नहीं यूज़ करेंगे इसमें, काला नमक यूज़ करेंगे। और थोड़ा सा लेंगे हम इसमें अब ये घी, और घी को डालने के बाद हम इसको हल्के फ्लेम में ऐसे पकाएंगे अच्छे ढंग से। देखिए दोस्तों अभी अच्छी तरह से पक चुका है, और इससे बनाएंगे अब हम कैंडी बनाएंगे। अब इसको अब ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है, तो अब इसको हम ठंडा करने के लिए रख देंगे, थोड़ा छोड़ देंगे थोड़ी देर तक, जब तक ये। तो देखिए दोस्तों 10 मिनट पकाने के बाद इसको मैंने प्लेट में ठंडा करने के लिए रख दिया है, और अब जब तक ये ठंडा होता है इसको थोड़ा फैला देते हैं, तब इसकी कैंडी बनाएंगे हम। और बच्चे भी आसानी से इसको खाते हैं, और बड़े भी, बहुत ही टेस्टी होता है। तो दोस्तों यह पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है, और अब हम इसको बनाएंगे कैंडी। तो और ये ले लिया मैंने चीनी का बूरा, और अब देखते रहिए आप। अब मैं हल्के से गोली करूँगी, हाथ में देसी घी लगाऊंगी, और इसको ले लूँगी मैं थोड़ा थोड़ा करके, और अपने हिसाब से इसको। ये देखिए बिल्कुल गोल हो गया ये, और पता ही नहीं चलेगा कि ये घर में बनाई है कैंडी आपने। इसी तरह से बनाते जाएंगे, और जिस हिसाब से आपको खाना पसंद है उस हिसाब से। तो ये देखिए बिल्कुल कैंडी है, बाजार जैसी कैंडी बन गई है। तो छोटी चाहिए तो छोटी बना दीजिए, बड़ी चाहिए तो बड़ी बना दीजिए। ये बिल्कुल बाजार जैसी कैंडी बनके तैयार हो रही है ये। तो दोस्तों ये बनके तैयार हो चुकी है जिंजर कैंडी। तो इसको ये बहुत फ़ायदेमंद होती है सर्दियों में, जुकाम खांसी हो, और जैसे मेरे बच्चे को खांसी लगी है तो वो अभी इसको खाएगा तो एकदम उसकी खांसी ठीक हो जाएगी। और इसलिए मैं तो हर सर्दियों में ये बनाती हूँ, और आप भी इसको ट्राई कीजिए, और ज़रूर बनाइए, और ज़रूर खिलाइए अपने बच्चों को। अगर आपके बच्चे को खांसी है तो ये बहुत ही आसानी से भी बन जाता है, और बहुत फ़ायदेमंद भी होता है। तो दोस्तों देखिए अभी मेरे बेटे को खांसी हो रही थी, तो उसने ये कैंडी खाई तो उसकी खांसी एकदम ठीक हो गई। तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, और ऐसे आप कैंडी बना के रख सकते हैं अपने बच्चों के लिए। और जुकाम खांसी कुछ भी हो तो इसको खिलाओ, और एकदम से ये ठीक हो जाता है। तो अब काफ़ी फ़र्क है उसकी खांसी में, थोड़ा सा ये थोड़ा कम हो गई उसकी खांसी। अभी उसने खाया है तो थोड़ा, अभी 5-10 मिनट में देखिए एकदम ठीक हो जाएगी।